तो गाइज यार आज की इस वीडियो में मैं साउंड को पानी के अंदर देखकर बजाऊंगा। तो ये कैसे बजेगा भी या नहीं, या कितना आवाज़ देगा, तो सारा चीज़ मैं इसी वीडियो में करने वाला हूँ। ये एक्सपेरिमेंट तो देखेंगे कि इस पानी में देकर ये बजेगा, कितना आवाज़ देता है। तो चलिए इसको पहले मैं बाहर में बजा कर इस साउंड को दिखाऊंगा, फिर मैं पानी के अंदर इसको बजाऊंगा। देखा इसका आवाज़ बाहर में कैसे है। और इसको थोड़ी देर में पानी में डालेंगे। चलिए इसको पानी में डुबाते हैं। देखा पानी में जाने के बाद इसका आवाज़ बिल्कुल कम गया, देख सकते हैं। और बाहर निकालते हैं तो फिर देख सकते हैं आवाज़ बाहर में दे रहा है। जैसे ही पानी में इसको डालते हैं इसका आवाज़ कम जाता है ऑटोमेटिकली, देख सकते हैं। जैसे बहुत ही आवाज़ इसका डाउन हो चुका है, पहले से बहुत ही डाउन हो चुका है। इसको फिर बाहर में निकालते हैं तो देखिए कैसे उठा पेन जा। देख सकते हैं इसके अंदर भी पानी चला गया है, इस के अंदर फिर भी, लेकिन ये बज रहा है, फिर भी ये बज रहा है। हाथ चल गया।